30,000 लाइक्स तो हम लाइव करेंगे ये चैलेंज को विदाउट सेंसरिंग। माँ की Hey, what's up guys? मैं हूँ नवीन। तो गाइज थैंक यू सो मच लास्ट वाले विस्पर चैलेंज वीडियो पे अमेजिंग लाइक्स एंड अमेजिंग रिस्पॉन्स के लिए। चलो व्यूज तो जितने आए वो तो यूट्यूब के हाथ में है, बट आप लोगों ने जिस तरह से व्यूज के अकॉर्डिंग मुझे हमको लाइक्स एंड कमेंट्स दिए बहुत ही अमेजिंग है ना। हमको खुद को वो चैलेंज करते हुए मजा आई थी। सही में बहुत मजा आई थी। मुझे जितने लोगों ने देखा तो अंकिता तू एग्जैक्टली इसको तो ऐसे ऐसे रिव्यूज मिले जहां जाती थी पहचान में आपको हमने विस्पर चैलेंज देखा था। ओह माय गॉड। तो गाइज हम लोग जैसा कि हमने प्रॉमिस किया था विस्पर चैलेंज पार्ट 2 लेके आए हैं एंड लेट्स सी अगेन सुपर फन होने वाला है एंड इसको हम बनाएंगे और क्रिस्पी। ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। जैसे लास्ट टाइम तो इतने सारे चांसेस इसको देने पड़े थे फिर भी इस वजह से ये जीती थी मुझे लगता है। ये वो पक्का तीन बार बोला दैट्स इट। तीन नहीं 5 6 7 चांसेस और वो भी फटाफट। ठीक है ना। ओके गाइस तो हम लोग स्टार्ट करेंगे विस्पर चैलेंज पार्ट 2 एंड तब तक के आप प्लीज सब्सक्राइब द चैनल, लाइक द वीडियो एंड गाइस बाकी हमारे सोशल्स जो भी है इंस्टाग्राम ट्विटर फेसबुक वगैरह जो भी है आप फॉलो कर लो। सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। 2 चैनल्स जो है हिरन मूवीज एंड हिरन रिव्यूज सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन में, उनको भी सपोर्ट कर दो। एंड गाइस लेट्स स्टार्ट विद आवर वीडियो। पहले कौन स्टार्ट करेगा उसके लिए कड़वा में वो सीने पे पूरे 100 मिला का धागा चोर निकल के भागा चोर की बीवी ऐसी दूध गरम चाय गरम पीने वाला कोई नहीं था। मतलब हीरोइन से शुरू ये होगा। क्या था? अरे हम लोग स्कूल में ऐसा करते थे। हाँ जिन लोगों को नहीं पता विस्पर चैलेंज क्या होता है उनको मैं बता देता हूँ। अंकिता इसमें हेडफोन में लाउड म्यूजिक प्ले करेगी। मैं इसको पहनूंगा टाइट एंड मुझे उसके बाद कुछ सुनाई नहीं देगा सराउंडिंग में क्या चल रहा है क्योंकि म्यूजिक इतना लाउड चल रहा होगा। अंकिता कुछ बोलेगी कुछ मुझे चांसेस देगी। मुझे गेस करना है कि उसने क्या बोला एंड कोशिश करनी है कि नियरेस्ट मैं बोल सकूं या फिर बोल सकूं। उसके अकॉर्डिंग पॉइंट्स मिलेंगे और देखते हैं कौन जीतता है। अगर आपने पार्ट 1 नहीं देखा है ना तो वो बहुत इंटरेस्टिंग था, जाके देखो। यहाँ कहीं पे मैं कार्ड भी डाल देता हूँ एंड आप सर्च कर सकते हो। बहुत इंटरेस्टिंग था वो, इट वॉज सुपर हिट। तो जाके देख लो। तो स्टार्ट करते हैं। पहला स्टार्ट कर रहे हैं म्यूजिक। जादूगर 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 हाँ जादूगर वापस जादूगर जादूगर। हाँ जादूगर था सच में। हाय हाय एक ही बार में कैसे हो गया ये तो बाई चांस राइट हो गया। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? क्या बोलता हूँ ओके। हाँ बोल माँ की चूड़ी। वापस बोल। माँ की चूड़ी। मात माँ की माँ की चूड़ी। अरे बोलते थे गैस तो कर कम से कम। गाली मत बोल। चिल्ला मत, बहुत जोर से चिल्ला रही है तू। माँ की चूड़ी। माँ क्लोज है माँ की चूड़ी। माँ की चुन्नी माँ की चूड़ी। माँ की चूड़ी। यस शिट यार तो सुनाई दे रहा था नहीं था ना। कसम से ने माता की चौकी। क्या माता की चौकी। बैंड है? यही था ना। माता की चौकी। हाँ माता की चौकी लास्ट है। ऐसा नहीं बोलना। माता की चौकी। मेरे को तो गाली लग रही है ये। क्या माता की चौकी। माँ की नहीं है नहीं है। सॉरी माता की चौकी। मुझे छोड़ दे। लास्ट खत्म। बोलना 2 बार माता की चौकी। मुझे तो बैंड सुना दे रहा है। माता की चौकी। लहसुन की चटनी। लहसुन की चटनी। तो गाली नहीं है ना तो ऐसा बोल रही है तो नहीं है। माता की चौकी। माता की चौकी। मैं ये वाला जो बोल रहा हूँ ना वो मेरे को एक सब्सक्राइबर ने सजेस्ट किया था। -2 गाली है। मैं क्यों बोलता हूँ -2 बेंच -2 बेंचो -2 है। जोर से बोल रही है तू। -2 बैग की चूड़ी। ये बोल धीरे चिल्ला मत। -2 बैंक चोर। -2 बेंचो। क्या बोल रही है? -2 बेडरूम।
-2 बेंचो बेंचो -2 पतलून तो बहुत सही है ये वाला। इसको क्लियरली बोलो तो ये समझ में भी फिर भी नहीं आएगा, ऐसा है। -2 मेरे को तो बेंच लग रहा है। नहीं -2 बैंक चोर इतना अच्छी तरह से लिपसिंग कर रहा हूँ मैं, देख -2 कैसे बैंक चोर या बैंक हो गया ना, हाँ निकाल -2 च्यवनप्राश है, च्यवनप्राश पैराग्राफ है क्या पूरा? च्यवनप्राश चमनप्राश वही है। यस 2 पॉइंट मिल गए मेरे को। समझ में आ रहा है, सुनाई दे रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? इतना बड़ा क्या? बोला ही नहीं बोला अब बोल रहा हूँ। मंचूरियन खाएगी गेस तो कर कम से कम। पता ही नहीं चल रहा कुछ भी। मंचूरियन खाएगी, बच्चों का कुछ नहीं है। मंचूरियन खाएगी, पानी का सोडा पानी का सोडा नहीं है। मंचूरियन खाएगी का गाना नहीं है वो। मंचूरियन खाएगी फ्रस्ट्रेट हो गई। और स्पेशली ये फ्रस्ट्रेट कब ज्यादा होती है पता है? जब इसको ऐसा लगता है नहीं यार मेरे पॉइंट कम है, हारने वाली हूँ, तब जाके ये ज्यादा करती है। अरे उनको बोल रहा हूँ मैं। मंचूरियन खाएगी, बच्चों के खिलौने मंचूरियन खाएगी। बायड़ा क्या बायड़ा है, वो तो लास्ट में भी नहीं था। हो गया। मंचूरियन खाएगी जब साला नहीं, जोर से बोला। मंचूरियन खाएगी। बहुत हो रहा है यार। मंचूरियन खाएगी, बच्चों का खिलौना का इन दो में से एक नहीं ये दोनों नहीं। हाँ। हो गया कैंसिल ना, डन। मंचूरियन खाएगी बैन पानी पापी, बैन पानी पेरी पेरी है, बैन पानी पापड़ पैसा कुछ है, बैन पानी प्यारी प्यारी मैं तो हूँ प्यारी प्यारी वही है तो। बैन पानी पल पल, बैन पानी ये मत बोल, लोग कमेंट करता है कि चीटिंग करती है। बैन पानी पापड़, बैन पानी पाड़पड़, बैन पानी हाँ बैन पानी बैंड पड़ी है, वही है। एक और आ रही है 3-1 एक खड़ी हो। चलना, अब तू ऐसा इस पर ढूंढ रही है तो मैं क्या करूं? मेरे को नहीं याद आ रहा कुछ। हार जाना क्या प्लीज हार जाना? ये मेरे को बोल रही प्लीज हार जाना। और ऐसे भी 3-1 हो रहा है तो एक ही पॉइंट ना। लंदन कहाँ है? है लंदन कहाँ है? नंगी नाच लंदन कहाँ है? नंगी नाच लंदन कहाँ है? नंगा नाच लंदन कहाँ है? लंदन कहाँ है? लंदन लंदन कहाँ है? लंदन ड्रीम्स लंदन कहाँ है? इतना गंदा नहीं। मेरे को पता ही नहीं है क्या सोच रही है। क्या क्या मेरे को पता ही नहीं क्या सोच रही है, अकेला अकेला हंस रही है। बोल तो सही। ये सट्टी आ जाती है विस्पर चैलेंज में। लंदन का है, लॉ है कुछ। लंदन का है। लंदन कांड लंदन कांड बोल रही है। लंदन कहाँ है? हाँ लंदन कहाँ है? के लंदन दो में से एक है। लंदन कहाँ है? लंदन डायरी लंदन ड्रीम्स लंदन टावर
लंदन गेट। कितना लंदन क्यों पता लेगी? लंदन कहाँ है? हाँ लंदन कहाँ है? लंदन कहाँ है? लंदन का लंदन का क्या है? लंदन कहाँ है? लंदन कुछ भी। लंदन कहाँ है? लंदन गेट नहीं। लंदन कहाँ? बोल। लंदन कहाँ? क्या पूरा? लंदन कहाँ? लंदन कहाँ है? लंदन कहाँ? आगे आगे। लंदन कहाँ है? यस, है ना? मैंने हेल्प किया पर इसलिए हाँ, करेक्ट। वाह 3-2 हाँ। सही है। ये लाल। गेस करने के पॉइंट मिलते हैं, नहीं करने बोलने के पॉइंट नहीं मिलते हैं। तो ये मत सोच कि ये लाल तो तू तेरे को पॉइंट मिलेगा। मतलब एक और बार एक बोनस पॉइंट लास्ट टाइम में था। हाँ ऐसा नहीं फिर बहुत लंबा हो जाता है। लास्ट टाइम भी बहुत लंबा हो गया। बोल। सोन पापड़ी। क्या सोन पापड़ी। बना है तो? सोन पापड़ी। सोन पापड़ी। सोन पापड़ी वही है, वही है। अरे वही है, आया ना तो बोल रहा हूँ। सोन पापड़ी। इस बार इसका नसीब फुल ऑन खराब है। अरे ऐसा ऐसा क्यों वर्ड ला रही है तू? कुछ भी। लास्ट में तो जीत गई थी। पर सोन पापड़ी ऐसे वर्ड कैसे लेते हैं पता है? जो बहुत सारे में कॉमन आते हो। सोन पापड़ी। अब 4-5 बार बोलेंगे पापड़ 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 पापड़ी, तो पापड़ी कितने में आता है? चले एक और। हाँ। अरे पर मेरा है ना एक और, वैसे भी मेरा लास्ट है फिर खत्म। नहीं मेरा एक आएगा टर्न। हाँ मेरा आएगा टर्न। ये वाला ये गैस कर ही नहीं सकती। बॉब मार ले, बॉब मार ले। बॉब मार ले। बॉब मान ले। शिट। जान लुट जानी है। क्या? बिग बॉस चाहता है। सलमान खान ने बोला था मैं वो ट्राई करूं, प्लीज मैं बच जाऊं। बिग बॉस चाहता है। मैं जहाँ बहुत गंदा बोला ये। है यही है तो। बिग बॉस चाहता है। बिग बॉस चाहता है। इधर बोल। बिग बॉस चाहता है। हैं? बिग बॉस चाहता है। बड़े बड़े तो बिग बॉस चाहता है। हैं? बिग बॉस चाहता है। बिग बॉस चाहता है। मुझे शांति चाहिए तो। बिग बॉस चाहता है। बिग बॉस चाहता है। अब मैं क्या होता है? बिग बॉस चाहता है। क्या? बिग बॉस चाहता है। बिग बॉस चाहता है। पीछे से क्या? पीछे से क्या बोलना बिग बॉस चाहता है? है। बिग बॉस चाहता है। मुझे चाहिए। तू ऐसे ऐसे बोल रही है, बोलना। और जो ये बेड पे करते रहे तो मेरे जमीन पे कहाँ लुढ़कना पड़ेगा। बोल। बिग बॉस चाहता है। हाँ बिग बॉस 13, बिग बॉस 13। नहीं अब खत्म। ठीक है चल लास्ट। बिग बॉस चाहता है। ओम शांति ओम। खत्म अब खत्म। नहीं है बिग बॉस चाहते हैं। सलमान खान वाला। मतलब बिग बॉस, मतलब बिग बॉस सही था। सलमान ने मुझे बचा लिया। बिग बॉस 13 बोल रहा हूँ। लास्ट है मेरा। तूने गेस नहीं किया? तो उसका पॉइंट नहीं मिलता है। नहीं होता है। तूने 2 ही गेस किए। चल चीटर। तो तूने कितने किए? मैं 4 किए। कैसे? सोन पापड़ी, हाँ फिर वो कौन सा पहला था? जादूगर। जादूगर, फिर एक और कौन से वर्ड बोले थे याद करा? मुझे नहीं याद। बोल याद करा। नहीं याद पर कौन से बोले थे? बहन पड़ी। बहनपणी। हाँ वो नहीं किया था ना? वो guess? किया था। आ जाएगा 3। हाँ फिर बस। और कौन सा बोला था तूने? बोल। नहीं याद मेरे को। च्यवनप्राश 4। हाँ अच्छा मन पर। आ जाएगा। तो मैंने तो तू तूने 2 गेस किए, मैंने 4 गेस किया तक। मतलब मैंने तेरे 2 गेस नहीं किए।
तो इस बार एक इसको इजी वाला देते हैं। इसका गंदा ही दिमाग है, गंदा से कुछ बोलेगा। अब खुद तू खुला ये दिमाग है इसका। इसका शक्ल देखो, हार रही है तो इसका फ्रस्ट्रेशन शक्ल पे दिख रहा है इसके। फ्रस्ट्रेशन नहीं, इसका ऐसा लोग खुफियापंती वाला गाइस दिमाग है ना, तो कुछ ना कुछ गाइस अजीब सा कमेंट ही करना, ये इस बार हार रही है तो जानबूझ के इसका बिहेवियर चेंज हो रहा है कि नहीं, कमेंट करो नीचे। चल ये जानबूझ के शानी हो रही थी। मैं कर रही हूँ पर सॉफ्ट म्यूजिक क्यों बजा रहा है? तो इस सॉन्ग के अंदर शक कर रहा है सॉफ्ट म्यूजिक क्या है? देख सुनाई दिया था ना तेरे को, देखा पकड़ी गई है। मैंने पहना नहीं था ठीक से। ना ना मैं सॉन्ग मैं चेंज करूंगा। हाँ यही इसमें नहीं सुनाई दे रहा है। चल मैं शक की दिमाग। बालटा बालटा अरे पीछे कर दिया, हाँ, मैं कर, हेडसेट कर। काट दी पूरी तूने। हाँ कोई नहीं, कान पे लगा प्रॉपर, दिखता है मेरे को यहाँ से। शॉपर स्टॉप शॉपर स्टॉप शॉपर स्टॉप यस। है? हाँ मैंने बोला था मैं इजी दूंगा। ये रेगुलर जाती है, आज ही जाके आई है इसलिए। तो गाइस ये बुरी तरह से नहीं आ रही है, मेरे है 4.6 में से, इसके हैं 3.6 में से। एंड ये था हमारा विस्पर चैलेंज पार्ट 2 और आज भी बहुत मजा आया है। अंकिता को शायद ज्यादा मजा नहीं आया, वही बंद करो इसको। अंकिता को इतना मजा नहीं आया बिकॉज वो हार गई। चल आजा लाइन में आजा इधर आ। तो गाइज एज यूजुअल विस्पर चैलेंज 1 की तरह हमको इस चैलेंज में भी बहुत ज्यादा मजा आया। एंड काफी लोग गाइज आप बोलते हो ना कि गालियां बीप मत किया करो, बट गाइज हम चाहते हैं गेम इंजॉयबल रहें। वैसे भी बीप के साथ भी आपको शायद समझ में आ जाता है क्या बोल रहे हैं, एंड मैं नहीं चाहता उसको वल्गैरिटी में क्रिएट हो जाए। और हम लोग डिसेंसी भी मेंटेन होनी चाहिए। गालियां वैसे वे में नहीं बोल रहे हैं, जब Yeah. ये ऐसा होता है ना तो आपको सच में जजमेंट नहीं होता कि सामने वाला क्या बोल रहा है, तो आप उसके एंड हम लोग लगता है। एंड यही कोशिश करते हैं कि सामने वाले को उल्टा ही लगे। हाँ और ये हमारे में कोई रूल नहीं है गेम में, हम गाली भी बोल सकते हैं, उसको वो भी गैस करनी पड़े, तो हमने पहले ही डिस्कस कर लिया था। एनीवेज गाइस, तो हम बीप रखेंगे, इसमें भी रखे ही हैं, सो दैट इट इज इंजॉयबल एंटरटेनमेंट बट नॉट वल्गर। तो गाइस इतना थोड़ा सा आप सपोर्ट कर लीजिए। और इस वीडियो को भी कितने था? 20,000 20 इस वीडियो का आप 20,000 करोगे ना तो नेक्स्ट टाइम हम लोग चैलेंज करेंगे लाइव। ना लाइव तो नहीं कर सकते, गालियां सुन लेंगे सब मेरे मुंह। नहीं लाइव तो नहीं कर सकते, क्या करेंगे? करेंगे लाइव। एक काम कर रहे हैं, बेस्ट आइडिया गाइस, हम विस्पर चैलेंज पार्ट 3 करेंगे अगर इस वीडियो को 20,000 लाइक्स मिलते हैं तो। हाँ। और अगर 30,000 लाइक्स मिलते हैं, 30,000 लाइक्स इन फर्स्ट 10 डेज, तो हम लाइव करेंगे ये चैलेंज को और उसको अपलोड भी करेंगे विदाउट सेंसरिंग। पक्का डन। 30,000 लाइक्स आने दे। ओके गाइज, तो ये है टारगेट। 30,000 लाइक्स पे हम लाइव आएंगे और ये चैलेंज करेंगे, एंड 20,000 लाइक्स पे हम इसको पार्ट 3 बनाएंगे। तो गाइज प्लीज सब्सक्राइब द चैनल, लाइक द वीडियो, कमेंट बोलो। जय हिंद, लव यू ऑल। एंड गाइज हमारे सोशल्स इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर, जाओ सब जगह जाके फॉलो कर लो। दूसरी 2 चैनल्स जो है उसको भी फॉलो कर लो, क्योंकि उसमें भी अच्छे अच्छे कंटेंट आएंगे। देने के लिए यस गाइज, लव यू ऑल, बाय, टेक केयर, हैव फन, जय हिंद।